हर मशीन की एक कहानी होती है और उस कहानी में सटीकता लाता है कुवम टेक्नोलॉजीज का रोटरी टेबल। पिछले 5 सालों में हमने 3500 से अधिक हाई परफॉर्मेंस प्रोडक्ट्स इंस्टॉल किए हैं, जो मशीन्स को नई दिशा और नए अवसर दे रहे हैं। हमारा सीएनसी रोटरी टेबल, प्रोडक्शन सिस्टम और टिल्टिंग रोटरी टेबल मशीन्स को देता है 4th और 5th एक्सिस की ताकत, ताकि आपका प्रोडक्शन पहुंचे नई ऊंचाइयों तक। क्योंकि हमारे लिए सिर्फ मशीन नहीं, हर क्लाइंट का भरोसा मायने रखता है। कुवम टेक्नोलॉजीज, आपकी मशीन का परफॉर्मेंस पार्टनर।